यो व्हाट्स हैपनिंग गाइस, माय नेम इज अवीश और हाँ, आज का हमारा एक चैलेंज है। आज इस वीडियो में हमें कैसे भी करके एक असल्ट राइफल लेकर एक कॉन्ट्रैक्ट का मैच जीतना ही है। एक असल्ट राइफल या फिर शॉटगन। ठीक है, असल्ट राइफल लूंगा मैं। ठीक है, ओके। ड्रिंकिंग। अबे भाई साहब, कौन चढ़ा रहा है बे दारू पे? कौन है भाई? मैंने गलत इंसान को भी मार दिया। मेरे को लग रहा था नहीं भाई, मैंने गलत इंसान को मार दिया। ये मैं फिर से गलत इंसान को मार दिया यार। एक सेकंड। नो, अब क्या साला है? टारगेट है भाई। मैंने तो आधे से ज्यादा इसी पे वेस्ट कर दिए। ये है भाई, ये इंसान है। इसका सीधा हेड लेना है मैंने। भाई कहाँ जाके मिस होने वाली जगह भाई, सीधा खत्म। भाई हमारे पास बहुत सारे पैसा हो चुका है, बहुत ज्यादा पैसा, बहुत पैसा है। थोड़ा नहीं, यही वाली असल्ट राइफल है भाई साहब। गन हमने अनलॉक कर ली है। एक्यूप भाई, ले लो भाई। कॉन्ट्रैक्ट करना है हमें, कॉन्ट्रैक्ट। तो भाई ये हमारा किल 15 टारगेट। अरे सीरियस? सीधा हेड सीधा डायरेक्ट। जल्दी जल्दी जल्दी। मैंने कितने हेड्स मार दिए? ओ भाई, मैंने इतने सारे हेड्स मार दिए, मैं सोचा तक नहीं। भाई साहब, मैंने इतने सारे किल्स कर दिए वे। सेडवन इसे यही करना है। कॉन्ट्रैक्ट भाई, कॉन्ट्रैक्ट से पैसा भी बहुत अच्छा मिल रहा है। 15 टारगेट्स भाई। वो आ रहा है, इसकी कोई परवाह ही नहीं। भाई लास्ट किल बचा था, वो भी हमने हेड लिया अपना। टारगेट किल्ड।
मैक्सी गए मेरे सारे कंटिन्यू भाई, बहुत पैसा बन गया। तो गाइस इसके आप यहीं पे रुकिए, आप मत जाइए। और हाँ, ड्रीम आर्मी कहीं मत जाओ, वापस ही आना। मन्नत भाई ड्रीम भाई भैया आपने तो बताया ही नहीं कि वापस भी आना है। तो भाई ठीक है, तो तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे गुड, तब तक के लिए गुड बाय।